हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जय दुर्गा होम्योपैथिक क्लिनिक भवानी मंडी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको होम्योपैथिक की एक ऐसी मेडिसिन बताऊंगा, अगर आपको लंबे समय से चलने वाली खांसी या सूखी खांसी आती है या मौसम परिवर्तन होता है या वायरल खांसी आपको रहती है, काफ़ी लंबे समय से आप दवाइयाँ लेते हैं फिर भी आपको खांसी में आराम नहीं मिलता है, तो हमारी होम्योपैथिक की स्टेबल कफ सिरप आप 10-10 ml दिन में 3 बार यूज करें। आपको इस तरह की खांसी में काफी अच्छा आराम आएगा। धन्यवाद।